Hello friends, I welcome all my viewers in your channel. और आपका स्वागत है Inspiring Eyes a New Way में। आज हम जानेंगे Keyboard Typing Part 2। देखिए, कीबोर्ड टाइपिंग पार्ट 1 हम लोगों ने कंप्लीट किया था, जहां हमने सीखा था कि किस उंगली से कौन सा की प्रेस करेंगे और किस तरह से करेंगे, टाइपिंग करते समय क्या करेंगे नहीं करेंगे, ये सब हमने डिस्कस किया था कीबोर्ड टाइपिंग पार्ट 1 में। आज हम जानेंगे उसके आगे हमने आपसे बोला था कि इस बार हम आपके सामने एनवीडीए और स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर की मदद से आगे टाइपिंग कैसे करेंगे और उस लाइन पे जाएंगे, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग। तो ये लाइन बिल्कुल आसान है, ये 8 वर्ड का है। कितने लोग इसे बड़ा करके द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी लिटिल डॉग भी कर देते हैं, लेकिन आप इसको 8 वर्ड में ही याद करें, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग। एक्चुअली में यही है, और ये टोटल 8 शब्द का है। 8 शब्द, तो इसका मतलब है आप 4-4 करके याद कर सकते हो, नहीं तो 2-2 करके याद कर सकते हो। मैं एक बार बोल देता हूँ, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग। थोड़ा सा मेरे भाई एनवीडीए आप भी बोल देना। The quick brown fox jumps over lazy dog। गुड। तो इसने बोला अब थैंक्स। ओके। तो लाइन। अब हम लोग जानेंगे कि ये हम लोग टाइपिंग कैसे करेंगे। तो हमने क्या बताया था, टी किस उंगली से था, इंडेक्स फिंगर। T। फिर एच इंडेक्स फिंगर राइट हैंड। H। देन ई मिडिल फिंगर। E। स्पेस। जिन लोगों शुरुआत किए हैं, जो लोगों ने अभी अभी शुरुआत किया है, वो दा को 20 टाइम्स करें, उसके बाद क्विक में जाए। क्विक भी उसी तरह से लिटिल फिंगर से आपका लेफ्ट हैंड क्यू, देन यू इंडेक्स फिंगर राइट हैंड, देन मिडिल फिंगर आई। देखिए, आप जब भी टाइपिंग कर रहे हो तो एफ और जे से तो आपका उंगली उठना ही नहीं चाहिए, वो तभी उठेगा जब उस उंगली का काम होगा, ठीक है। देन सी इंडेक्स फिंगर, देन के मिडिल फिंगर राइट हैंड, क्विक। ब्राउन उसी तरह से, बी इंडेक्स फिंगर लेफ्ट हैंड नहीं होगा, राइट हैंड होगा। आर इंडेक्स फिंगर लेफ्ट हैंड, ओ राइट हैंड रिंग फिंगर, देन डब्ल्यू, देन एन उसी तरह से। जो जिस उंगली से जो बोला गया है ना, उसी उंगली से आप प्रेस कीजिएगा और आप इधर उधर नहीं जाइएगा, ठीक है। उसी तरह से मैं आगे जल्दी से लिख देता हूँ, क्विक ब्राउन X fox space J U F P F jumps space O V E R over space A Z Y lazy space D O G dog dot space। देखिए, आप लोग को भी ये लाइन पता होगी, ये एक इंग्लिश का पैनाग्राम है। पैनाग्राम उसे कहते हैं जिसमें सारे के सारे कैरेक्टर्स इन्वॉल्व हों एक अल्फ़ाबेट के। अब ये अल्फ़ाबेट में सारे के सारे हैं, नो डाउट, और ये लाइन आप लोग को भी आता है। अब इसको प्रैक्टिस करने के लिए कुछ चीज़ आपको बताता हूँ, वो वे जो आपको ध्यान देना है। आप जब टाइप कर रहे होगे, जब ये बोलेगा, जब आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लोगे, जब आपका कीबोर्ड आपके हाथ में आ जाएगा, तो आप देखोगे कि ये आवाज़ के कारण आपको प्रॉब्लम हो रहा है। तो आप अगर एनवीडीए पे टाइपिंग अगर स्टार्ट किए हो, तो आप क्या करोगे, कीबोर्ड हेल्प ऑन करते हैं ना इंसर्ट +1 से, उस पर तो आपने टाइपिंग सीखा था, प्रीवियस वाला जो वीडियो था वो इनपुट हेल्प ऑन करके करोगे। लेकिन ये वाला आपका क्या बोलते हैं, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग, हो सके तो नोटपैड या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट पे करेंगे। चलिए देखते हैं नोटपैड कैसे खोलेंगे। तो एक बेसिक कमांड है विंडोज़+R। मैं बेसिक कमांड्स का अलग दूसरा वीडियो लाऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ कि रन डायल बॉक्स पे नोटपैड कैसे खोलेंगे। Run dialog, type the name of a program, folder, document or internet resource and Windows will open it for you। Open, combo box collapsed, edit Alt+O, selected WinWord। यहाँ पे मैंने विनवर्ड ऑलरेडी लिखा हुआ है, चाहो तो आप वापस से टाइप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने Windows+R टू ओपन रन डायल बॉक्स, रन डायल बॉक्स खोलने के लिए मैंने Windows+R किया है। यहाँ पे मैंने टाइप किया WINWORD, देन मैंने इंटर किया। Text desktop lit, document 3 Microsoft Word document edit multi-line, page 1 section 1 blank।
ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट एक और खुल गया, ठीक है। फिर पहले से भी खुला हुआ था, लेकिन ये क्या बोले डॉक्यूमेंट 3 ना, डैट मीन्स इस पर पहले से 2 डॉक्यूमेंट खुले हुए हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पे आप लोग टाइपिंग करना स्टार्ट कर सकते हो। द क्विक वन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग। अब देखिए द क्विक वन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग जब आप टाइप कर रहे होगे तो टाइपिंग धीरे धीरे आएगा, ऐसा नहीं कि शुरू में ही बहुत ज़्यादा जल्दी। आपको हमेशा एक्यूरेसी के आगे जाना चाहिए, ना कि स्पीड के। एक्यूरेसी करोगे स्पीड अपने आप आ जाएगी, आते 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 आ जाएगी। लेकिन अगर एक्यूरेसी नहीं होगी ना तो स्पीड की कोई मतलब कोई पूछेगा नहीं है स्पीड को, अगर एक्यूरेसी नहीं है तो, ठीक है। तो एक्यूरेसी कैसे होगी? एक्यूरेसी उसी से होगी जिस तरह से मैंने बताया था, जिस उंगली से जो बटन प्रेस करने के लिए बताया गया है उसी उंगली से हमेशा उसी उंगली से ही प्रेस करना है, ठीक है। वही टाइप भी होगा, वही बोलेगा। अब देखिए कभी कभी क्या होगा कि ये टाइप जब करते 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 आपको क्या लगेगा कि ये इरिटेशन होगा, लगेगा जैसे मैं इसे ज़्यादा फास्ट कर सकता हूँ, ये बोल रहा है इसीलिए प्रॉब्लम हो रहा है। तो एक फंक्शन है, जैसे कीबोर्ड हेल्प ऑन किए थे insert+1 से ना, ताकि हम लोग टाइपिंग सीख सके कौन सा की कहाँ है क्या है नहीं है। लेकिन यहाँ पे कीबोर्ड हेल्प कर दिया जाएगा आपका insert+1 से। मैं अभी इनपुट हेल्प ऑन एंड ऑफ करके दिखा रहा हूँ। ये मैंने कीबोर्ड हेल्प ऑन कर दिया insert+1 से। insert+1 बोलिए या NVDA+1 कीजिए, बात एक ही है। NVDA+1 input help off। मैंने ऑफ कर दिया वापस से। अभी मैंने ये भी बेसिक NVDA कमांड्स के कुछ ही कमांड्स हैं जो मैं बता रहा हूँ। insert+2 Speak type characters off। देखिए स्पीक टाइप कैरेक्टर्स ऑफ से क्या होता है कि आप जो टाइप करोगे ना वो कैरेक्टर नहीं बोलेगा। अब कैरेक्टर नहीं बोलेगा तो प्रॉब्लम होगा ना, आपको कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए उसके ठीक बगल में एक और बटन है insert+3 3 है। 3 1 2 3 ये जो बोल रहा हूँ ये अल्फा न्यूमेरिक वाला 1 2 3 है, ये नंपैड एरिया वाला 3 नहीं है, ठीक है। तो insert+3 करेंगे तो वर्ड्स ऑन कर लेना, वर्ड्स ऑन कर लिया जाएगा। Speak typed words off। ये वर्ड्स ऑफ हो गया, पहले से ये ऑन था। Speak typed words on। ये ऑन हो गया। अब वर्ड्स ऑन हो गए, उसके बाद आपको देखो अब मैं टाइप करता हूँ The quick brown fox jumps over lazy dog। तो ये आपका लिखा गया, The quick brown fox jumps over lazy dog। ठीक है। तो इस तरह से आप अपना टाइपिंग कर सकते हो। जब ये सारा कुछ हो जाएगा, जब आप अच्छे से टाइप करने लग जाओगे तो आपको पता चलेगा कि आपको एडिटिंग में प्रॉब्लम हो रहा है। आपको एडिटिंग कैसे करेंगे, इसमें गलती होगा तो उसको कैसे सुधारेंगे। तो उसके लिए ज़रूरी है आपको एडिटिंग करना आना चाहिए। तो एडिटिंग करने आने में आपको एक विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन को आप मालूम होना चाहिए कि करंट करेक्टर मौजूदा करेक्टर और करंट वर्ड मौजूदा वर्ड कौन सा है, आपका फोकस कहाँ पे, NVDA कर्सर कहाँ पे। तो इस चीज़ को मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगा, साथ में हल्का सा इंट्रोडक्शन दूंगा मूविंग एंड एडिटिंग कमांड्स का। थैंक यू।